हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन हब के चैनल BEH क्लासेस पर। दोस्तों, चंडीगढ़ एडमिन का जो टाइपिंग टेस्ट था वो भली भांति बहुत ही अच्छे लेवल पर 19 तारीख को कंप्लीट हो चुका है। तो बच्चों के बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं कि रिज़ल्ट कब आएगा और कट ऑफ कितनी जा सकती है। उस रिगार्डिंग अपन बिल्कुल फैक्ट से बात करते हैं, चीज़ों को बहुत ही लॉजिकली बात करते हैं कि ऐसा ऐसा चीज़ें कवर हो सकती हैं, ऐसा हो जाना चाहिए। तो जैसे ही अपन वीडियो को शुरू करते हैं, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरी वीडियो देखने के बाद यदि अच्छी लगे तो लाइक करें, कोई बात पूछनी है तो कमेंट करें। पूरे फैक्ट से बात करते हैं, चीज़ें कैसे कैसे हुई और कैसे कैसे चीज़ें जो हैं वेरिएशन आया। जैसे ही विज्ञप्ति आई, उन्होंने कहा कि 30 तारीख को जो है स्टेट डेट ऑफ ऑनलाइन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन 30 तारीख क्या कर दी, उन्होंने स्टार्ट कर दिया। ठीक है भी। और उन्होंने कहा भी 20 दिन के अंदर अंदर अपना फॉर्म भर लो। उन्होंने 20 से 25 दिन दिए। मानते हो इस बात को? ऑनलाइन की 25, ये सारी बातें हो चुकी हैं। ये सारे फैक्ट्स जो हैं जो अपने को रिजल्ट पे पहुंचाएंगे कि रिजल्ट कब तक आ सकता है। समझ रहे हो ना मेरी बात को? कि 30 तारीख को उन्होंने कहा कि फॉर्म भर लो, 21 तारीख लास्ट डेट है, 25 तारीख लास्ट डेट ऑफ फीस की लास्ट डेट है। मतलब मान के चलो 25 दिन के अंदर अंदर उन्होंने सबके फॉर्म ले लिए। क्लियर? बिल्कुल क्लियर हुआ। अब क्या होता है 25 तारीख के बाद? 25 तारीख के बाद वो कहते हैं जी हमने जो जो अपन फैक्ट की बात करें, रिटन एग्ज़ाम ले लिया उन्होंने 22 तारीख को। मानते हो इतनी बात को? अब देखो 25 तारीख को वो भरवा के और 2 महीने अपने को तैयारी करने के लिए दिए गए और 2 महीने के अंदर अंदर उन्होंने एग्ज़ाम ले लिया। समझ गए? 30 दिन में जितनी तैयारी होती है 60 दिन में होती है, करके नक्की करो और आ जाओ एग्ज़ाम देने। एग्ज़ाम हुआ भली भांति। सेम इवनिंग, जैसे ही 22 तारीख को एग्ज़ाम हुआ, सेम इवनिंग को क्या आ गई? सेम इवनिंग को आंसर की रिलीज़ कर दी गई। जैसे ही आंसर की रिलीज़ की गई, फैब में अपन बात करें, यदि रिजल्ट घोषित कर दिया गया किसमें? फैब में। फैब में रिजल्ट बन गया था। जैसे ही फैब में रिजल्ट बना, नेक्स्ट वीक के अंदर अंदर उन्होंने कहा भी टाइपिंग देने आ जाइएगा 15 मार्च को, 21 मार्च को, 22 मार्च को और 23 मार्च को। समझ गए? इसमें भी आप मान के चलो आपको 30 दिन का मौका मिला, 30 से 40 दिन का मौका मिला। ठीक है, पहली बात तो 30 दिन का नहीं तो 40 दिन का मान लो। 30 से 40 दिन में कुछ नहीं होता टाइपिंग में, सभी बात। अब बात करते हैं 15 तारीख वाले बच्चों की। ठीक है, इसमें से तो भाई वही बच्चा निकलेगा, ध्यान रखिएगा। इसमें से मान लो 1000 बच्चे हैं ना, तो इस 1000 बच्चे में से वही बच्चा निकलेगा जिसने जन्म जन्मांतर से टाइप कर रखी थी। इस 30 दिन में जिसने तैयारी करके एग्ज़ाम दिया, मान के चलो पूरा चांस यही है कि वो कहीं ना कहीं मात खा जाएगा। तो इसमें कोई 10% बच्चा, 10% क्या, 2-3% बच्चा लेके चलो कि जो एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई करेगा, जो आपकी मेरिट में हावी होगा। इससे ज़्यादा बच्चे जो हैं वो हावी नहीं हो सकते। इस 1000 में से आप माइनर से बच्चे लेके चलो। ये सब हुआ इसलिए क्योंकि चीज़ें जो हैं बहुत कम टाइम में हुई। जिन्होंने 6-6 महीने तैयारी की है, उनका भी वहाँ पे इतना डिप्रेशन हुआ चीज़ों को लेकर कि जो स्पीड 45 की थी वो 40 की आई है, जो 40 की थी वो 35 की आई है। तो 30-40 दिनों में तो टाइपिंग में इतने टफ फॉर्मूले में कुछ नहीं होता। तो 15 तारीख वालों को तो आप लेके ही मत चलो। लेके चलो तो कोई 1-2% बच्चे को लेके चलो जो धुआंधार थे, फुल धुआंधार थे। और इनका लग गया अब लॉकडाउन। इनकी टाइपिंग जाती है अब मार्च से लेके अब आ गया अपना दिसंबर। तो आप 9 महीने बाद टाइपिंग आती है। 9 महीने में बच्चों ने तैयारी की फुल। समझ गए इतनी बात को? अब देखो, तैयारी करते हैं बच्चे फुल, कट ऑफ की बात करते हैं क्या हो सकती है। ठीक है, तैयारी करते हैं फुल। 3000 बच्चा अभी पड़ा है। इसमें से मान के चलो जितने बच्चे प्रेजेंट हुए हैं, मान लो अपन 90% बच्चे प्रेजेंट हुए हैं, तो 2700 बच्चे जो हैं वो एग्ज़ाम देने आए हैं। अब मान के चलो इसके 40% बच्चे जो हैं वो पास होंगे। ये अपना मान के चलो 1080 बच्चा जो है वो टाइपिंग का एग्ज़ाम पास करेगा ही करेगा।
इस बात को आप मिनिमम मान के चलो। 1080 प्लस माइनस हो सकता है, माइनस नहीं हो सकता, इसमें प्लस हो सकता है कि लगभग इतने बच्चे जो हैं वो टाइपिंग एग्ज़ाम को पास करेंगे। ठीक है, अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, अभी कट ऑफ पे नहीं आया मैं। अब मैं आपके साथ चलता हूँ बात को कि इन्होंने वैकेंसी निकाली, यदि इनको काउंट करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली बनने वाला 420। ठीक है, 420 का यदि अपन 10 गुना करें तो 4200 जने टाइपिंग दे रहे हैं। 4200 में से आप 1000 को तो एक बार नामात्र ही समझिए, नामात्र ही समझिए। ये जो है इसमें से तो मान के चलिए कि कम से कम बच्चा आएगा। 15 तारीख वाली, 15 मार्च वाली आप खुद लिस्ट चेक करिएगा। 15 मार्च वाले बच्चे मिनिमम होंगे, सबसे कम होंगे। ऐसा इसलिए है देखो कि टाइम कम मिला है। अब बात करते हैं, बच्चे कह रहे हैं सर पिछली बार क्या हुआ था, लास्ट टाइम क्या हुआ था, सुनते रहिएगा बातों को। लास्ट टाइम क्या हुआ था, 4 से 5 वेटिंग लिस्ट आई थी। मानते हो इतनी बात को? सर बिल्कुल मानते हैं। ऐसा इसलिए हुआ था भाई साहब, उस टाइम 3 गुना लिए थे। उस टाइम कितने गुना लिए थे? 3 गुना। उस टाइम 3 गुना लिए थे, अब कितने गुना लिए हैं? 10 गुना। अब 10 गुना लिए हैं, इसका मतलब 3 लिस्ट तो पहले निकल गई। कितनी लिस्ट पहले निकल गई? 3 लिस्ट तो पहले निकल गई। फिर टाइम मिल गया बहुत खूब। पिछली बार भी टाइम नहीं दिया था। पिछली बार का यदि आप डाटा उठाओगे ना, सेम वैसा ही हुआ जैसा इस बार हुआ, बस लॉकडाउन नहीं लगता तब वेटिंग लिस्ट आती। 10 गुना होने के बाद भी वेटिंग लिस्ट आती। परंतु अब जो चांस है ना, वो वेटिंग लिस्ट अब की बार नहीं आएगी भाई, समझ गए? अब मेरा मानना ये है कि जो मैंने पोल करवाए हैं ग्रुप्स में, या जैसे भी करके चीज़ें को कवर करने की कोशिश की है कि कौन कितने स्ट्रोक लगा के आया है, कौन कितनी गलती करके आया है। जैसे मेरे पास डाटा है 500 से 700 बच्चों का, उससे एक एवरेज निकलती है। उससे एवरेज यही निकलती है कि लगभग 1080 में प्लस ही कर लो, माइनस नहीं होंगे, इतने बच्चे टाइपिंग को पास करेंगे ही करेंगे। अब 420 वैकेंसी है, सुनते रहना। 420 बच्चों ने पास करना है, 420 बच्चों को नौकरी चाहिए, और 1080 मान के चलो, ये मोटा मोटा अंदाजा है, इसमें प्लस हो सकता है भाई, समझिए इतनी बात को। अब ये भी हो सकता है कि ये 1.5 गुना कर दें इसको। अब बात सुनना इस बात को कि इसको 1.5 गुना करने से ये नहीं होगा कि 1.5 गुना जनों को नौकरी मिलेगी, 630 बंदे बन जाएंगे ये, समझिए। ये नहीं है कि 420 का 1.5 गुना कर दें तो 630। ये जो ऊपर वाले 210 बंदे आएंगे ना, ये अपने पास सेफ में रखने के लिए आएंगे। हो सकता है, मैं ऐसा पक्का नहीं कह सकता कि ये 630 बंदे लेंगे ही लेंगे, पर ऐसा हो सकता है कि ये अपनी सेफ्टी के लिए 630 बंदों की लिस्ट निकाल दें, जिसमें से ऊपर वाले 420 को क्या करेंगे, ये ऊपर वाले 420 को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया। मान लो जो बच्चे डॉक्यूमेंट, मान लो इसमें से 50 बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं पहुंचे, तो इसमें से ऊपर वाले 50 बच्चों को फिर बुला लिया जाएगा। इसमें से फिर मान लो 45 जने पहुंचे, तो है ना, 5 जने फिर नहीं पहुंचे, तो इसमें से 5 जनों को और बुला लिया जाएगा। ये ऐसा इसलिए कर सकते हैं कि ये अपनी चीज़ों को सेव करने के लिए ऐसा कर सकते हैं। यदि देखो 420 बच्चे हैं और ये 1080 बच्चों को पास कर रहे हैं, तो आप मान के चलिए इस बात को कि जो कट ऑफ पे बात करते हैं। अब एक बार यहाँ पे आइए आप मेरे साथ, यहाँ आते हैं अपन, ये कट ऑफ की बात करते हैं। ये 107 कट ऑफ दिखा रही है ना, यहाँ दिखा रहे हैं 107। ये 93, 96, 108, 80, 82 जो जो चीज़ें हैं, इसमें आप मान के चलिए प्लस 15, 122 प्लस वाले बच्चे का सिलेक्शन होना बनता है। यदि इतना कंपटीशन बढ़ता है, यदि आपके मान के चलो 3 गुना बच्चे पास होते हैं, तो लगभग 15 मेरिट बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो आप मान के चलिए, यदि आपने अपने नंबर जांचे हैं, अच्छा मान के चलिए, पहली बात तो ये है कि किसी ने इस वीडियो को देख के डिमोरलाइज नहीं होना है। देखो फैक्ट्स पे बात करेंगे तो चीज़ें क्लैरिटी में आएंगी और चीज़ों को अपन को मानना पड़ेगा, इतनी बात क्लियर समझना, ठीक है। जो भी जिस कैटेगरी का है वो अपने 10 से 15 नंबर बढ़ा के चले भाई, 10 से 15 नंबर बढ़ा के चले, इस बात का ध्यान रखना। 107 वाला है तो अपने 15 नंबर बढ़ा के 122 तक अपना लेख के चले भाई, 122 नंबर तक उसकी मेरिट जाने वाली है। चीज़ें ऐसे ही कवर होंगी, क्योंकि बाद वाले जो टाइम जो है, ये टाइम मिलने से बच्चों ने तैयारी खूब की है और अच्छे अच्छे स्ट्रोक्स लगा के आए हैं बच्चे।
इससे यही अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि मान के चलो 1200-1100 बच्चे जो हैं वो पास होने वाले हैं टाइपिंग में, और कट ऑफ बढ़ने वाली है, और वेटिंग लिस्ट आने के जो चांसेस हैं वो 0% है। वेटिंग लिस्ट आने के जो चांसेस हैं वो 0.001% है, ध्यान रखिएगा। मतलब बिल्कुल कम चांस है कि वेटिंग लिस्ट आएगी। और अब ये मत सोचना कि कोई बच्चा ये सोच ले कि मेरे 140 नंबर बन रहे हैं मैं तो सेफ़ हो गया। कोई बच्चा ये ना सोच ले मेरे 122 बन रहे हैं मैं तो सेफ़ हो गया। कोई बच्चा ये ना सोच ले कि मेरे 108 बन रहे हैं तो मैं बर्बाद हो गया। अभी कहा कुछ भी नहीं जा सकता। ये जो फैक्ट्स हैं सारे, ये पिछली वैकेंसी को लेके बच्चों के से साथ डिस्कशन करके, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ करके, टाइम मिलने करके, ये चीज़ों को कंक्लूज़न निकाला गया। ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये था कि बच्चों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं चीज़ों वीडियोस पे, और रिज़ल्ट कब तक आएगा। अब बात करते हैं रिज़ल्ट कब तक आएगा। अब यदि बात करें कि रिज़ल्ट कब तक आएगा, यदि अपन पिछला सारा डाटा देखने की कोशिश करें कि 30 तारीख को ये वैकेंसी निकालते हैं, फॉर्म फिल करवाते हैं, 25 दिन तक इसकी लास्ट डेट देते हैं, 2 मंथ्स बाद ये एग्ज़ाम ले लेते हैं और सेम इवनिंग को आंसर की दे देते हैं, और 30 से 40 दिन में ये टाइपिंग की डेट दे देते हैं। तो मान के चलिए 19 तारीख को यदि एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है तो अगली 19 जनवरी तक, या 19 जनवरी से पहले का जो है, 19 जनवरी से जो पहले है वो आपकी क्या है, रिज़ल्ट जो है वो अनाउंस हो सकता है। रिज़ल्ट अनाउंस हो सकता है, इस बात को मान के चलिए। और आप रिज़ल्ट के चक्कर में या किसी भी चक्कर में आप अपनी जो प्रिपरेशन कर रहे हो, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, उसको बिल्कुल भी ना छोड़ें, उसकी और धुआंधार तैयारी करें। किसी भी एग्ज़ाम की यदि आप तैयारी कर रहे हो तो आप उस एग्ज़ाम की तैयारी को इसके मुद्दे पे मत छोड़ें, आप तैयारी को करते रहिए। यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है तो भी अपनी तैयारी को जारी रखिए, और नहीं होता तो भी, नहीं हुआ इसका मतलब कुछ और अच्छा होने वाला है, नहीं हुआ इसका मतलब यही है कुछ और अच्छा होने वाला है, इसलिए नहीं हुआ। ठीक है, अब मैंने आपको एग्ज़ाम डेट भी रिज़ल्ट डेट भी बता दी कि रिज़ल्ट कब तक आ सकता है। ठीक है, रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, कट ऑफ कैसे और कितनी जा सकती है। ठीक है, अब आगे भी अपन जुड़े रहेंगे। जैसे ही इसका रिज़ल्ट आता है तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, कैसे कैसे आपने उसको अटेस्टेड करवाना है, कौन सा आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा, कंप्यूटर का बेसिक जो है किसी के पास नहीं है तो वो कैसे बनवा सकता है उसको। ठीक है, ये सारी बातों पे अपन डिस्कस करते रहेंगे। और एक और बात बता दूं, नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो टेलीग्राम का चैनल है, उस पर आप जाइए, चीज़ों पे हमारे साथ जुड़िए। ठीक है, उस पर हम क्विज़ भी डालते रहते हैं, क्वेश्चंस भी डालते रहते हैं, और प्लेलिस्ट में जाके आप किसी भी कोर्स को फ्री में देख सकते हैं। जैसे मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गई और इंग्लिश हो गया, काफ़ी क्लासेस हमने डाल रखी हैं, 200+ क्लासेस हमने डाल रखी हैं, वहाँ से भी आप स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, और भी कोई चीज़ रह जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें।